ये मालिक सुबह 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 उठन तो यहाँ देखें बाबू हमने पट्टीदार के घर में मतलब कौनो यार हो बांध दे रहा ना कबूतरवा के हो टेप वोप लगाई दे रहा सर। तो मतलब यार ये मारो रेंगे रेंगे तो घर में चली गई रही। तो फिर मतलब यार निकाल के यार को सुबह सुबह टेप निकाली तो यार कुछ बड़ा हरामी है लौंडे सारे। यार बताओ टेप मार दिन दोनों पंखों में मार दे मर दे उड़े नहीं पाओ। फिर कान कैसे मतलब यार ना कि हमारे मोहल्लों में तो बाबू देखे काम कैसे मतलब निकालने बेचारी के यहाँ देखो हम तो लेके यहाँ देखो बेचारी कितनी अच्छी लागती है सुंदर लागती है एक उड़ाई दी हमको बढ़िया से। ऐसे तोहरो सब यार अगर जो कोनो लड़की मारे मारे थोड़ी तुम मार दिया करो। तो यहाँ देखो भाई चिड़ै यहाँ देखो है देखो तो कितना प्यारा लागत बा। यहाँ देखो तो चिड़ै हम देते करीत बा देखित बा उड़ी कि नहीं। यहाँ देखो उड़ी के आराम से देखिए कहाँ गए। देखिए हम यार ना देखो चिड़िया तो नहीं दिखा लेकिन यहाँ देखो यार ट्रेन रुका हुआ कहा कि बोल बम वाले ना ये इनके सब बहुत जहाँ इनके सबके घर रहा था वहीं ट्रेन देख कर रोक दिया था। नहीं तो लेकिन गलत है भाई भारत सरकार के साथ ही ठीक नहीं होत बा। जय हो।